क्या आपने कभी सोचा है कि जब भी हम अपने फिंगर्स या बॉडी के किसी भी साइनोवियल जॉइंट्स को दबाते हैं, खींचते हैं या मोड़ते हैं तो उसमें से क्रैकिंग या पॉपिंग जैसी कुछ आवाजें आती है। लेकिन ऐसा क्यों होता है और ये आवाजें आती क्यों हैं? आइए इसे हम समझते हैं। अब देखिए, हमारे सभी साइनोवियल जॉइंट्स में एक खास तरह का फ्लूइड पाया जाता है जिसे हम साइनोवियल फ्लूइड्स कहते हैं। इस फ्लूइड के कई काम होते हैं, जैसे कि लुब्रिकेशन, यानी ये जॉइंट्स में फ्रिक्शन को कम करता है और बोन मूवमेंट को आसान बनाता है। शॉक एब्जॉर्प्शन, यानी ये जॉइंट्स में लगे झटके के इफेक्ट्स को कम करता है। इसके अलावा न्यूट्रिएंट सप्लाई, वेस्ट रिमूवर इत्यादि इसका मेन फंक्शंस होता है। अब इस साइनोवियल फ्लूइड्स में कुछ गैसेस डिसॉल्व्ड रहती है, जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। और अब जब हम अपने फिंगर्स को या किसी भी साइनोवियल जॉइंट्स को खींचते या मोड़ते हैं तो इन जॉइंट्स कैविटी में साइनोवियल फ्लूइड्स के लिए ज्यादा स्पेस बन जाता है। और जैसे ही ये स्पेस बढ़ता है तो इस साइनोवियल फ्लूइड्स में अचानक से प्रेशर कम हो जाता है। और जैसे ही ये प्रेशर कम होता है वैसे ही इस फ्लूइड में ये डिसॉल्व्ड गैसेस अब बबल्स के रूप में बनने लगता है। अब देखिए, यहाँ से दो थ्योरीज दी गई। पहला ये कि साइंटिस्ट्स को पहले ये लगा था कि ये क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड इस बबल्स के फटने से आती है, लेकिन साल 2015 में जब इसी टॉपिक को लेकर यूनिवर्सिटी ऑफ एल्बर्टा के डॉक्टर ग्रेग कॉचक और उनकी टीम ने MRI स्कैनिंग टेक्नोलॉजी का यूज कर एक रिसर्च की तो पता चला कि ये क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड्स गैसेस बबल्स के फटने से नहीं बल्कि इन बबल्स के बनने के दौरान ही आती है। और इसलिए जब एक बार किसी जॉइंट से आवाजें आ जाती है और अगर आप तुरंत फिर से उसी सेम जॉइंट में से आवाजें निकलवाना चाहें तो आवाजें नहीं आती है। और ऐसा इसलिए क्योंकि रिसर्च से पता चला कि अगर एक बार बबल्स बन गए हैं तो ये करीब 20 मिनट तक रह सकता है और फिर बाद में ये वापस उसी साइनोवियल फ्लूइड्स में डिसॉल्व हो जाता है। हालांकि इसके बाद भी इस टॉपिक पर कुछ और भी रिसर्च हुई है, लेकिन कोई भी रिसर्च इस टॉपिक को 100% साइंटिफिक एविडेंस के साथ नहीं सुलझा पाया है। और इसलिए आज भी इस विषय पर कई साइंटिस्ट कम्युनिटीज के बीच कई कंट्रोवर्सीज और डिबेट्स चलता रहता है। और अगर आज की बात करें तो ज्यादातर इस 2015 की MRI वाली रिसर्च को ही ज्यादा सही माना जाता है। और इसी के साथ लास्ट में आपको ये भी बता दें कि अगर आपके भी जॉइंट्स को खींचने या मोड़ने से ऐसी आवाजें आती है तो इससे आपको कोई खतरा नहीं है, लेकिन अगर उस जॉइंट में दर्द या सूजन हो तो डॉक्टर से जरूर दिखा लें।